तो कैसे हैं आप लोग? तो भाई आज का गेम स्टार्ट करते हैं। तो आज हम जो गेम खेलने वाले हैं वो है रेजिडेंट एविल द विलेज। तो भाई गेम तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। Long ago, तो देखते a young हैं कि भाई girl वो स्टोरी में क्या बता रहा है। Berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Yet determined to find the berries, the Rasko broke free from Mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled Mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. Come, child, warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fill. So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. ओ लगता है कि भाई स्टोरी स्टार्ट हो चुकी है। She snarled. So more in turn is due. In a blink, the girl was छोटे से बच्चे को कहानी सुना रही है, कोई स्टोरी सुना रही है उसी भूत की। और स्टोरी का नाम क्या है? द विलेज। What is with the creepy story? She's only 6 months old. ये woman at the store said it was traditional. डॉटर जो है वो हमारी है। A local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it. Thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not. हो सकता है कि इसकी मेमोरी का मसला है, हो सकता है इसको कोई बीमारी है इस लड़की को। I'm just cautious. खैर ये तो आगे क्या पता चलेगा ना कि ये इसमें इसके साथ है क्या मसला क्या है। I'll finish dinner. तो भाई वो जा रही खाना पाने, तो अब हमने रोज को छोड़ के आना उसके रूम में। रोज है इस बच्ची का नाम। Did you say something? Nothing. I'll put her down. सही। तो भाई ग्राफिक्स इस गेम के बहुत अच्छे लग रहे हैं और इस गेम की जो स्टोरी है वो इससे भी ज्यादा मजे की है। क्योंकि ना माउस की सेंसिटिविटी बहुत कम है तो मैं इसको फुल हाई कर रहा हूँ। मतलब हम लोग बहुत ज़्यादा माउस घुमाएंगे ना तो वो इतनी जल्दी इसको रोटेट नहीं कर सकता, इसलिए आप भी चाहें तो इसको माउस की जो है ना इसकी जो सेंसिटिविटी है आप इसको हाई कर सकते हैं। तो भाई हमें तो अभी बेबी को अपने इसके रूम में छोड़ के आना है, तो देखते हैं इसका हमें रूम कहाँ मिलेगा। ओ भाई यहाँ पे तो बेबी कॉट पड़ा हुआ है। Once things warm up, we can go for a walk. मतलब कि हमें इसके इसके रूम में छोड़ के आना पड़ेगा।
जगह जगह पे जो है रोज की पिक्चर्स लगा के रखी हुई हैं इसने। बहुत ही प्यारी बच्ची है, छोटी सी। तो हमें इसका रूम ढूंढना है, और घर तो बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे वो घर को डेकोरेट भी किया हुआ है और एक पुरसकून सा माहौल है। चलो उसके मम्मा के पास चलते हैं, क्या कहती है यार ये भाई। वो तो खाना बनाने में मसरूफ है। ओके, तो वो कह रही है भाई मैं खाना पका रही हूँ, तंग मत करो आके। तो भाई वो ऊपर जाकर देखते हैं यार, क्योंकि ना हो सकता है इसका रूम ऊपर ही हो, क्योंकि अक्सर बच्चों के रूम ऊपर ही बने होते हैं। They're there. It's like I said to your mom. That book's too scary for you. यहाँ पर भी एक, ओ भाई ये तो वॉशरूम है। ओ अब एक यहाँ पे ऐसा जा रहा है। चलो पहले यहाँ जाकर देखते हैं। ये भी एक ना रूम लग रहा है, लेकिन यार ये तो स्टोर रूम है। तो हमने स्टोर रूम में हमारा क्या काम है भाई। मुझे लगता है अब ये जो रूम है ना, ये बेबी का ही होना है। ओ वाकई भाई वाकई, जगह जगह टॉयस पड़े हुए हैं। तो भाई अब टाइम है पास होने का। अच्छा बेबी सो जाओ, शाबाश। There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. तो भाई अब बहुत भूख लग रही है, तो जो खाना नीचे बनना ना, तो खाना खा के आते हैं यार। यहाँ पे लैपटॉप भी ओपन पड़ा हुआ है यार, किसी की मेल आई हुई थी। और ये ड्रॉ के अंदर क्या है। तो भाई इसमें रोज़ के बारे में लिखा हुआ है, रोज़ मैरी विंटर्स हाइट। ओके ओके ओके, तो वो कह रहे हैं कि रोज़ इज़ फाइन, मतलब रोज़ को कुछ में मस्ता नहीं है, वो ठीक है। It's not paranoia if they're really out to get you. तो भाई रूम तो इनके बड़े अच्छे बने होते हैं, विंडो से बाहर भी कुछ नजर नहीं आ रहा है, मतलब रात का टाइम है भाई। अभी तक तो सब कुछ ठीक है, सब कुछ ठीक है भाई। और ये वॉशरूम में क्या पड़ा हुआ यार, किसी की पिल्स मेडिसिन्स पड़ी हैं किसी के यार। और मतलब मसला ही कोई नहीं यार। ज़रा स्टोर रूम में देखा, स्टोर में हमें क्या कुछ मिलता है। हमें इसमें अपनी चीज़ें खुद ढूंढनी है, मतलब हमें अपना वेपन्स खुद ढूंढना है इसके अंदर। हमें हर चीज़ खुद ढूंढनी है, यहाँ तक कि डोर से कीज़ भी हमें खुद ढूंढनी पड़ेंगी। तो भाई चलते हैं, जो कि खाना रेडी हो चुका है। लो भाई खाना मेज पे लग चुका है। ओके ओके लॉबी। Well like a baby. यार ये तो कोई सूप लग रहा है मुझे तो। That smells good. What's nice that? Soup. Oh, hands off, mister. It's chorba de legume. It's a local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine too. लो भाई। But if you're going to keep sulking all evening. हम लोग कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, ये लोग वाइन पीते हैं साथ में। You really have to stop worrying. It's just finding you in Louisiana. The pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose. Now, everything's gonna Seriously, be... Seriously? Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago.
I don't understand why you are so. Oh, bhai, ye kya hua? Ye kisne mara isko? Mia, get down. Oh, bhai, ye kya ho raha hai? यार ये किसने इसको गोलियां मार दी यार आखिर क्यों लो भाई तो यहां से हमारी जो है ना असल स्टोरी वो शुरू होती है यहां से तो यार ये एक सिक्वेंस है यहां पे तो देखते हैं आखिर इस चीज का मतलब क्या है ऐसा हुआ क्यों सॉरी इथन मतलब हमारा जो नेम है वो इथन है What? भाई बहुत बुरी तरह मारा इसकी बीवी को बहुत बुरी तरह कोई तो रीजन है जो इसने ऐसा काम किया तो भाई आप ये लोग मुझे कहाँ पे लेके जा रहे हो गो ऑन मूव ओके ओके भाई मूव कर रहा हूँ भाई कर रहा हूँ आराम से हाथ नहीं लगाना मेरे को मेरी बेटी को छोड़ दो भाई तुम पीछे कर लो अपने गंदे हाथ यहाँ से ओ भाई लग गई चोट अबे रोज कहाँ पे ले गया मतलब कि जो हमारी अब मेन जो स्टोरी है ना वो ये है कि हमने रोज को हासिल करना है ओ भाई रिंगिंग हो रही है यार तो भाई ये है एप्पल आईफोन वाह hey, doc. तो मतलब यार गेम्स के अंदर भी एप्पल आईफोन यूज किए जा रहे हैं नो प्रॉब्लम वी बी देयर दैट वाज द डॉक शी विल सी अस नेक्स्ट वीक हे नाउ इसको कुछ तो मसला है जो डॉक्टर इसको टाइम दिया नेक्स्ट वीक का आई नो वी हार्डली टॉक अबाउट एनीथिंग एल्स आई कीप टेलिंग यू इट्स नॉट रोज दैट आई एम वरीड अबाउट मुझे लगता है कि इसके अंदर कोई ना कोई वायरस है इस लड़की के अंदर आई जस्ट नो इट व्हाट एल्स मैटर्स वी मैटर इथन यू मैटर यू जस्ट मिया व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Damn it. I have to work. Take this. मतलब कि हमें किसी काम के लिए कॉल की जा रही है यार कैसा काम जो हमें वो बताया जा रहा है तो यहां से जो हमारी जो है ना मेन स्टोरी वो शुरू होगी इस जगह से तो भाई इन लोगों ने हमें बर्फ फेंक दिया यार आइस पे नहीं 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 कोई तो है जिन्होंने इस पे हमला किया है जीसस इनके सारे सोल्जर्स मरे हुए हैं लेकिन हम लोग बच गए तो ये फूल हमारे बहुत काम आने वाले हैं अबाउट देम टाइम व्हाट्स योर स्टेटस इज द पैकेज सेफ व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट व्हेयर्स क्रिस रेडफील्ड एंड रोज तो ये लोग कैसे पैकेज की बात कर रहे हैं यार ये लोग फक ओ भाई इसकी बीवी को तो पहले मार चुके हैं ये लोग और वो उल्टा हमसे ये कह रहे हैं कि पैकेज को सेफली पहुंचाओ हमारे पास तो भाई कैसा पैकेज कौन सा पैकेज यार ऊपर से इसकी डॉटर को उठा कर ले गए यार तो भाई हम लोग इतना अंधेरे में कहाँ जाएंगे भाई ऊपर से सर्दी तो बहुत ज़्यादा पड़ रही है यहाँ पे तो और अंधेरा भी बहुत ज़्यादा कुछ नज़र नहीं आ रहा थोड़ी बहुत लाइट है जो कि हम उसके अंदर आगे मूव कर रहे हैं भाई डर लग रहा है यार यहाँ पे तो रात के पूरे 12 बज चुके हैं और हम लोग उस टाइम में गेम खेल रहे हैं तो भाई डर ये लग रहा है कि कहीं से कोई ज़ॉम्बीज ना आ जाए यार कोई भी आ सकता है कोई भी हमारे पास कोई वेपन भी नहीं इस टाइम पे
यहाँ पे रास्ता बंद किया हुआ है। ओके, हमें सी से हमें क्राउच करना है और फिर हमें आगे बढ़ना है। ओके ओके, अबे भाई हाथ पे कट लग चुका है, हमें कहाँ जाना है यार। ओ, ये क्या है, यहाँ पे कोई था, कोई है यहाँ पर भाई। यार इन झाड़ियों में कोई तो है। ओए भाई कौन है ये, अबे भाई और जाना कहाँ पर है यार। ओके ओके ओके, ओए यहाँ पे कोई लगता है कोई भेड़िया यार, यहाँ पे सारे कौवे मरे हुए हैं और कौवे कोटा लटकाया हुआ यार यहाँ पे तो। वो भूमि क्या चीज थी, अबे तो बहुत शोर कर रहा है यार ये कौवा, काला कौवा। अबे यहाँ से भागना पड़ेगा यार, यहाँ से भागना पड़ेगा। अच्छा यहाँ पे ना काफी ज्यादा फोग काफी ज्यादा है, इसकी वजह से ना हम लोग इतना क्लियर देख नहीं पा रहे। वो ये क्या था, कोई तो भागा है, कोई तो भागा यहाँ पे। ये पानी की आवाज क्यों आ रही है, ओए ये किसी का घर है यार यहाँ पे तो। चलो शुक्र है कि हम किसी जगह पे आ चुके हैं, किसी घर में आ चुके हैं, छोटा सा घर के अंदर। तो यहाँ पर तो बहुत चीज़ें नज़र आ रही हैं जिसको हम एज अ वेपन यूज़ कर सकते हैं। इसमें क्या है, आई थिंक ये हमारे किसी काम की नहीं आने वाली। तो भाई यहाँ पे तो पानी भी नहीं आ रहा है, इतनी गंदगी है यार यहाँ पे तो, कौन रहता है यहाँ पे। ऊपर से इस एरिया की लाइट ही नहीं आ रही है, मज़े की बात है। और इतना ज़्यादा यहाँ पे अंधेरा है और हम हमारे पास सिर्फ एक मोबाइल टॉर्च है बस, उसी टॉर्च में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। भाई यहाँ पर करना क्या है, अच्छा मैं यहाँ पे पता है क्या ढूंढ रहा हूँ कि हमें कुछ वेपन मिल जाए, कोई नाइफ मिल जाए हमें यहाँ पे। ओह कौन इधर, यहाँ पे कोई है, ये खून यहाँ पर क्या है, यहाँ पर तो कोई भी नहीं है यार। अभी मुझे डरा दिया आ रहे इन लोगों ने, लेकिन आवाज़ तो हुई है यार यहाँ पे, कहीं ना कहीं से आवाज़ तो आई है वैसे। ओ आवाज़ आई थी नीचे से आ रही है, बेसमेंट से आ रही है। अबे ये उठा लो लाल टेंट, उठा लो भाई कुछ भी उठा रहा यार ये तो। या अल्लाह खैर, या अल्लाह खैर भाई, बहुत खतरनाक गेम। ओए ये क्या है, पिक्चर किसकी है यार ये, अबे कैसे पकड़ना है इसको, माउस के फर्स्ट क्लिक से पकड़ना है इसको। ओके ये किसकी पिक्चर है भाई, जीसस। और ये दीवार के ऊपर एक अजीब सा इन्होंने एक साइन बना कर रखा हुआ है, क्यों मतलब क्या इसका यार, यहाँ से मुझे आवाज़ें क्यों आ रही इतनी, कोई नज़र भी नहीं आ रहा। ओए भाई अलमारी पे खून लगा हुआ है, ओ भाई डरा दिया भाई, एक चूहे ने मुझको डरा दिया यार, एक चूहे ने भाई। कुछ तो उठा लो, ऊपर क्या है,
यार ये क्या चीज आ गई ऊपर पे, कहाँ जाना है? मैं कहाँ जाऊँ अब? कोई ये क्या हुआ? तो कोई भाग रहा है? ओ शिट यार ये खून तो बिल्कुल फ्रेश लग रहा है, मतलब कि हाँ बिल्कुल सही है, अंदाज़ा लगाया मैंने, मतलब यहाँ पे कोई तो था जो ज़ख्मी होके गया, ज़ख्मी होके, पर कौन था यहाँ पे? लेकिन अच्छी बात पता क्या है कि सुबह हो गई है, ये अच्छी बात है, मतलब अब हमें वो अंधेरा जो था ना जो नज़र नहीं आएगा। आई थिंक हम यहाँ पहले नहीं आए हैं, है ना? नहीं आए हैं हम, इधर पहले आ चुके हैं, सॉरी मैं भूल गया था। लेकिन यहाँ पे इसने एक रास्ता बना दिया है जाने का, तो भाई स्नो फॉलिंग हो चुकी हो रही है। ओके डब्ल्यू से क्लाइंबिंग करते हैं। ओके ये हम किस जगह पे आ चुके हैं? तो भाई आई थिंक ये है वो विलेज। यार ये तो कोई कैसल लग रहा है भाई। कोई गिरजाघर जिसे बोलते हैं, चर्च बोलते हैं इसको हम, आई थिंक कुछ ऐसा भी लग रहा है यहाँ पे। पर आगे जाने के लिए हमें यहाँ से नीचे उतरना पड़ेगा। तो गेम में करना क्या है, हमने अपनी डॉटर को ढूंढना है, इसका नाम रोज है, इसका पूरा नेम है आई थिंक रोज मैरी विंटर। ओ भाई ये डोर बंद किया किसी ने अंदर से? ओ भाई कौन है यहाँ पे? यहाँ पे भी एक डोर है, वहाँ पे एक डोर है। Maybe they're out. जगह जगह पे सारी बुक्स बिखरी पड़ी हैं यार, और कोई बेड पे लगता सो रहा है शायद। खाने के बर्तन टूटे पड़े हैं सारे, और इधर क्या है? वे अजीब और गरीब सी आवाज़ें आ रही हैं यार इसके अंदर। यहाँ पर हमें कुछ चाहिए लेकिन अभी हमारे पास वो चीज़ है नहीं। पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा है, कोई मेरा चेस कर रहा है, कौन है आखिर? लेकिन कोई नज़र भी नहीं आ रहा भाई। ओ अच्छा, यानी कि स्पेस बार से वो ब्लॉक करता है। डू नॉट एंटर। तो हमारे पास कोई ऐसी चीज़ भी नहीं है हमारे पास जिससे हम इस ब्लॉक को तोड़ सकें, तो हमें अब जाना है किसी ऐसी जगह पे जहाँ से हमें कोई वेपन मिल जाए, क्योंकि हमारी जो पहली कोशिश पता क्या होगी, हमें कोई नाइफ मिल जाए। आई थिंक ये है, क्या चीज़ है यार लॉक किया हुआ यार ये तो। अब भाई हर डोर तो लॉक किया हुआ, हम कहाँ जाएंगे यार? अच्छा ये भी एक जगह है, हम यहाँ पे सॉरी पहले नहीं आए। ओ कोई ऊपर है? ओ भाई कोई तो ऊपर है इसके, ये अपने आप क्यों हिल रहा है यार? यार बड़ी हॉरर गेम बनाई यार लोगों ने। और यहाँ पर भी वॉइस साइन है, सेम वॉइस साइन जो हम पीछे देख कर आ चुके हैं।
ओए यहाँ पे टीवी की आवाज़ें आ रही हैं, कहाँ से? इधर से आ रही है आई थिंक, टीवी की आवाज़ यहाँ से आ रही है। ये क्या है? ये क्या सीन है यार? एनिमल से गर्दनें यहाँ लटकाई गई यहाँ पे, तो उनके सर। भाई गेम तो बहुत अच्छी होने वाली है, तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा यार, सब्सक्राइब करना और बताना कमेंट के अंदर का आपको ये गेम कैसी लग रही है। भाई फिलहाल तो हम लोग देख रहे हैं कि ओ ये डोर भी लॉक है यार, यहाँ पर कुछ तो है नहीं। यहाँ पर कोई है, यहाँ पर कोई है, यहाँ पर कोई है, मुझे पक्का चाहिए यहाँ पे कोई है। ओए ओ नाइफ मिल गया, शुक्र है नाइफ मिल गया। ये क्या है जी? फर्स्ट एड मेडिसिन। ओके तो ये हमारा आई थिंक फर्स्ट एड किट इसको हम बोल सकते हैं। सही, तो जो हमारी जो इन्वेंट्री है वो टैब के बटन से ओपन होती है। सही है, सही है भाई, सही है। Did they just run out of the house? ओ वाकई यहाँ पे कोई है, उसका खाना पड़ा हो यहाँ पे यार, और अभी तक उस बंदे ने खाना नहीं खाया, मतलब कि कोई हमारे आसपास ही है। नहीं कोई तो है जो हमसे छुप रहा है, पर कौन है यहाँ पे? Shit. ओ भाई लॉक कर दिया किसी ने यार हमें बाहर से। अरे यार अब ये क्या माजरा यार, हमें किसने लॉक कर दिया भाई घर के अंदर? इसका मतलब है कि हमें यहाँ से किसी और से भागना पड़ेगा, रास्ता कहीं और ही है। ओ इस पर्दे के पीछे क्या है? यस यस यस। ओ भाई ओ हो हो, अबे आराम से भाई, ड्रा क्यों रहे हो आप? मतलब ये एक नॉर्मल इंसान था। ओए ये किसकी आवाज है भाई? कोई ऊपर है, कोई घर के ऊपर तो है। दे आर कमिंग। कौन कमिंग भाई, कौन आ रहा है यार? Please tell me you have a gun. अबे नहीं है गन भाई, गन हमारे पास कहाँ से आ गई? अभी ऊपर कौन आ गया यार? अबे जल्दी गन पकड़ो। अबे भाई ओ ये क्या हो रहा है? Are you listening? अबे जल्दी से पकड़ पकड़ यार। ओ ये क्या हुआ? ओ शिट, ओ शिट। भाई ले गया बूढ़े को। अबे यार ये क्या चीज है यार? ओए यार ये क्या हो रहा है? हो कह रहा भाई, भाई अबे डेड बॉडी है यहाँ पे तो। ओह शिट,